सो वेलकम बैक टू अ फ्रेश न्यू व्लॉग। दिस योर बॉय टीबिया व्लॉग्स। तो कैसे हो सारे? आई होप सब घर में बढ़िया ही होंगे, एकदम सेफ होंगे। फिलहाल उठ चुका हूँ, है ना। एंड उठने के बाद मैंने सोचा था कि आज मैं सबसे पहले बहुत दिन बाद ब्लॉग करूँ। पहली चीज़। दूसरी चीज़ मैं ये सोचा था कि मेरे जो माइक का इशू है मेरी बाइक में, मेरी हेलमेट पे, मुझे वो फिक्स करना पड़ेगा। और मैं आज वो कर चुका हूँ। मैंने एक बहुत बड़े सा DIY किया है। सबसे पहले ये एक व्लॉग, नॉर्मल व्लॉग है, जिसमें मैं बताऊंगा कि मैंने क्या जुगाड़ करा है, क्या करा है, एंड उसका आउटपुट भी दिखाऊंगा कि आउटपुट कैसा आ रहा है, कैसा नहीं। ठीक है, तो पहले वो करेंगे, उसके बाद बढ़िया रिस्पॉन्स आएगा इस पर जब इस वीडियो पे, उसके बाद मैं वो DIY दोबारा करके दिखाऊंगा। एंड आई एम श्योर कि ये वाला जो DIY मैं करने वाला हूँ, इसकी वजह से काफ़ी लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व हुई। क्योंकि यार बहुत लोगों को प्रॉब्लम है जो मोटर ब्लॉगिंग करते हैं कि माइक लगाए, लेकिन लगाने के बाद यार आवाज़ जो ना, विंड नॉइज, जो विंड ब्लास्ट आता है वो बहुत ज़्यादा आता है। मतलब आप बोल रहे हो ठीक है, लेकिन उसके साथ साथ विंड नॉइज़ आती है, आजू बाजू की नॉइज़ बहुत ज़्यादा आती है। तो इसी के लिए मैंने काफ़ी यूट्यूब पर रिसर्च करी, देखा कि भाई क्या क्या मिल सकता है, कैसे क्या मिल सकता है यूट्यूब पे, क्या क्या तरीके हैं, इंडियन जुगाड़ कह लो कि क्या क्या है। तो वो ढूंढा। इंडियन जुगाड़ ही क्या है, बहुत बढ़िया है। तो सबसे पहले चलते हैं बाइक पे, एंड उसके बाद देखते हैं कि ये जुगाड़ काम आता है कि नहीं। सो लेट्स गो एंड मीट यू ऑन द बाइक। वाइजर पूरा बंद नहीं हो रहा है कैमरा की वजह से। थोड़ा बाहर जाके पहले वाइजर बंद करता है, फिर कैमरा सेट करता है। एंगल का मुझे भी नहीं पता सही आ रहा है नहीं आ रहा। फिलहाल वाइजर बंद है, एंड वाइजर बंद करके देखते हैं कि कैसी वॉइस आ रही है। देखते हैं अगर विंडोज़ आ रही नहीं आ रही इस जुगाड़ के बाद। अगर विंडोज़ नहीं आती है इस जुगाड़ के बाद, तो फॉर श्योर मैं आप लोगों को बताऊँ कि मैंने क्या जुगाड़ करा है। क्योंकि मैंने पूरा यूट्यूब छान मारा था कि मुझे क्या करना है, कैसे कैसे सामान, मतलब क्या जुगाड़, क्या क्या सामान लगेगा इसके लिए कि इसको ठीक कर पाएँ, विंड नॉइस हटा पाएँ और सिर्फ मेरी वॉइस आए, ज़्यादा आजू बाजू की वॉइस ना आए। हो रखा है यार। आज सुनने में आया कि सुबह सुबह बारिश हुई थी, क्योंकि मैं तो घोड़े बेच के सो रहा था यार। कि सुबह सुबह हुई है बारिश बहुत तगड़ी एकदम। क्योंकि एक्चुअली क्या है कि जो मेरे कपड़े सूख रहे थे बाहर बालकनी के, तो सर वो सब गीले हो चुके थे। तो मेरे किसी दोस्त ने बताया कि वो उठा हुआ था शायद 4-5 बजे करीब, उसने कहा कि बहुत बड़े तरीके से 1 घंटे बारिश हुई अच्छी खासी। तो आज वेदर भी अच्छा लग रहा है अभी फ़िलहाल। भगवान करे सूर्य देवता पहले निकले थे, कहीं दोबारा ना निकल जाए। अभी फ़िलहाल हम माइक टेस्ट करने के लिए बाहर आए हैं। सो लेट्स सी कैसे रहता है। फ़िलहाल वाइज़र बंद है। आई होप आप लोगों को वॉइस मेरी बिल्कुल क्लियर आ रही होगी, कोई दिक्कत नहीं होगी, बिना किसी दिक्कत के। मतलब यार रोड्स, मतलब जब बारिश होती है रोड्स गीली होती है कितना मज़ा आता है ना। और ऐसे खाली मिल जाए रोड, ओहो, विदाउट एनी ट्रैफिक, क्या मज़ा आता है यार। आप सोच सकते हो 1 साल से ऊपर हो चुका, मैंने थर्ड सर्विस नहीं कराई थी। नहीं, ज़्यादा हो गया, 1 साल से भी ज़्यादा हो गया। क्योंकि हुआ क्या था कि मैंने बीच में चलाई ज़्यादा, फिर मैंने कम चलाई, कुछ टाइम बाइक नहीं चलाई थी, ऑफिस गाड़ी से आता था, तो इसलिए ज़रूरत नहीं पड़ती थी मुझे। तो अब तो आज है संडे, और संडे में भी अच्छी खासी भीड़ है। आजकल लोग संडे को भी काम करने लग गए हैं। ऑब्वियसली बात है, इस लॉकडाउन के चक्कर में, पैंडमिक के चक्कर में काफ़ी लोगों ने बहुत कुछ खोया, काफ़ी लोग की जॉब्स गई। अब लोग वापस जॉब्स कर रहे हैं कि पैसा कमा सके, अपने फैमिली को फीड कर सके, खुद को फीड कर सके। आया तो था मैं माइक टेस्ट करने के लिए, लेकिन मुझे पता मैं ज्ञान दे रहा था। आई एम रियली सॉरी। अभी तक आपने जो भी वॉइस सुनी वो सारी की सारी मेरी वाइज़र क्लोज करने के बाद की थी। अब इसके बाद जो मेरी वॉइस सुनेंगे वो वाइज़र ओपन करने के बाद आएगी। फिलहाल मैंने वाइज़र ओपन कर लिया है, एंड लेट्स सी कि विंड नॉइस कितनी आती है कितनी नहीं आती। अगर इस जुगाड़ के बाद ही फेल होता हूँ तो फिर कुछ और। किसी टाइम पे ग्रेटर नोएडा की रोड्स बहुत अच्छी हुआ करती थी, मतलब एकदम प्लेन और एकदम बढ़िया। और अब देखो खड्डे खड्डे, इतने सारे खड्डे, अरे भाई ओ, मतलब मैं कितने गड्ढों से बचाऊँ, मैं ये सोच रहा हूँ। ये देखो, आई होप कि वॉइस सही रिकॉर्ड हो रही हो बिना किसी दिक्कत। फोटो खींचनी है, लेकिन फोटो खींचने के लिए कोई नहीं है मेरे पास। क्यों नहीं है? कोई फोटो खींचो मेरे।
आई होप अब मेरी आवाज़ जो आ रही है विदाउट विंड ब्लास्ट के आ रही होगी। मतलब मैं ये नहीं कहता कि आवाज़ बिल्कुल ही नहीं आ रही होगी, आवाज़ आ रही होगी हवा की, बट आई गेस पहले से काफ़ी कम हो गई होगी। लेट्स होप फॉर द बेस्ट कि ये जुगाड़ काम कर जाए कि मैं वाइज़र ओपन करके भी चलाना चाहूँ कभी तो मैं चला सकूँ ईजीली, क्योंकि मेरे इसका जो हेलमेट का वाइज़र टिंटेड है। आपको पता है कि SB3 के सारे वाइज़र टिंटेड आते हैं, तो कभी कभी मैं रात को चलाता हूँ तो फिर मुझे वाइज़र खोलने का मन करता है, बट बंद करके रखना पड़ता है, क्योंकि अगर मैं मोटो ब्लॉक का तो आवाज़ नहीं आएगी, इसलिए मुझे बंद करके रखना पड़ता है। मैं क्या सोचा वाइज़र वापस बंद कर लूँ, मिट्टी उड़ रही है। मौसम बहुत बढ़िया हो रहा है यार, ये मौसम के मज़े, ये राइड वाला मौसम है, पता है, ऑनेस्टली कह रहा हूँ ये राइड वाला मौसम है। लेकिन यार क्या करें, कहाँ जाए राइड के लिए इस टाइम, सब तो बंद ही है, रेस्टोरेंट्स बंद है, आप बैठ के नहीं खा सकते, यू नो। इतनी दूर बाइक चलाने का थोड़ा तो रेस्ट चाहिए होता है ना, आप क्या कर सकते हैं। सो व्लॉग करने के बाद मैं आ गया वापस, मैंने आके रिजल्ट देखे, मैंने ऑडियो सुनी। मैंने 2 टाइप के ऑडियो रखे थे, मतलब एक्चुअली था क्या कि मैंने इसमें 2 माइक कनेक्टेड थे, एक इधर और एक ये वाला है कनेक्टेड। इसका मैं बताता हूँ ये क्या है। ये मेरा जुगाड़ है जो मैंने यूट्यूब पर ढूंढा, उसके बाद मैंने 2-3 चीज़ खुद करी। इसके बाद फर्स्ट थिंग मैंने क्या करा, मैंने जो मेरा यहाँ पे कैमरा लगा है, मेरा जो SD कैम लगा है, उसका मैंने सबसे पहले ऑडियो ऑन करा। मैंने उसका ऑडियो ऑन करा, मैंने रिकॉर्ड करा। मुझे उम्मीद नहीं थी कि इसका आउटपुट इतना अच्छा आएगा। SD कैम का भी आउटपुट काफ़ी बढ़िया आया, मतलब ऑडियो अच्छी रिकॉर्डिंग। विंड नॉइज़ थी, विंड नॉइज़ हटाई जा सकती है, लेकिन उसमें काफ़ी टाइम लगता है उस चीज़ को लेके। बट स्टिल एक होता है ना कि एक अगर तुम बिना माइक के भी उसका तो काफ़ी हद तक रिकॉर्ड हो जाती है वॉइस, तो काफ़ी क्रिस्प एंड क्लियर हुई थी। बस वो एडिटिंग के टाइम पे थोड़ा देखना पड़ेगा। बिसाइड्स दैट हम अभी SD कैम की बात नहीं कर रहे हैं, बात कर रहे हैं माइक की। तो मेरा जिसमें लैपल माइक लगा हुआ है वो ये रहा, इतनी लंबी वायर है इसकी, ये मेरे को राउंड करना पड़ता है तब जाके होता है। तो हुआ क्या, ये देखो, अगर इसमें देख पाओ तो ये दिख रहा है आपको, ये मैंने फ़िलहाल जुगाड़ कर रखा है, इसको प्रॉपर फिक्स कर दूँगा। इस माइक में मैंने क्या करा है मैं बताता हूँ। इसमें मैंने सबसे पहले माइक लिया, जो नॉर्मल माइक आता है आपका लैपल माइक 300-400 रुपये का जो आता है, कोई भी माइक हो, लैपल माइक कह लो, कॉलर माइक कह लो, आप उस माइक को लो। उसको लेने के बाद आपको क्या करना है कि सबसे पहले जो सामने उसका जो कैप लगा होता है रबड़ वाला, वो आप लगे रहने। तो उसके बाद कोई भी एक प्लास्टिक का टुकड़ा ले लो, प्लास्टिक जैसे जिसमें हमारे ईयरफोन्स के बड्स आते हैं रखे हुए, शीट आई जो सील पैक वाली थी, उसकी शीट को लो, उसको ऊपर से लगाओ, मतलब उसके ऊपर पूरा रखो जिससे कि वो फिल हो जाए वो जगह। आपको उसके ऊपर रखना है, फिर उसको सील कर दो नीचे से जितना आप सील कर पाओ, क्योंकि होता क्या है, अगर आप उसके ऊपर कोई कॉटन लगाओगे, माइक के ऊपर कुछ लगाओ, फिर भी कहीं ना कहीं विंड नॉइज़ आएगी ही आएगी। बट प्लास्टिक क्या करेगा, वो मैक्सिमम विंड नॉइज़ रोकता है। तो पहले प्लास्टिक लगाया, उस प्लास्टिक के ऊपर थोड़ा सा मैंने साइड में कॉटन रैप करा। फिर उसके बाद जो हमारे पास स्पेक्स पहनते, स्पेक्स के साथ जो हमारा क्लीनिंग क्लॉथ आता है, सबसे बेस्ट चीज़ वो होती है, उसको मैं थोड़ा सा कट किया, ऊपर लगाया, और फिर उन सब को एक साथ मैंने टेप लगा के स्टिक कर दिया। एक और चीज़ में सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है जो मैंने नहीं करी, इसमें जो हमारे पास ब्लैक कलर की इलेक्ट्रिकल टेप आती है, हमें उसका यूज़ करना था, मैंने वो नहीं करी, वो यूज़ करूँगा, उससे वो थोड़ा क्लीन भी लगेगा और वो थोड़ा और बेटर लगेगा। तो उसमें क्या होता है, जब मैं उसको पूरा स्टिक करा, रैप करने के बाद जब मैं उसको लगाया, वो कुछ ऐसा दिखता है, अभी भी दिखा सकता हूँ, ये अभी फिलहाल ऐसा दिखता है। इसे मैंने सिर्फ सेलो टेप से फिलहाल अभी चिपकाया कि चेक करने के लिए सुबह की कैसा है। एंड नो डाउट मेरे अकॉर्डिंग आउटपुट बहुत अच्छा है। जब आपको वीडियो दिखेगी पूरी, आप देखोगे जब स्टार्टिंग से आपको वीडियो दिखेगी, आप आवाज़ सुन पाओगे, क्लियर होगी, आपके लिए क्रिस्प साउंड होगी पूरी। थोड़ी बहुत एडिटिंग होती है, लेकिन देखा जाए तो मुझे इतनी एडिटिंग की ज़रूरत नहीं पड़ी इस वीडियो में। रीज़न बीइंग कि जो वॉइस है मोटो ब्लॉग में जो इम्पोर्टेंट होती है वो बहुत अच्छी आई है। एंड थैंक्स टू गॉड कि अब इशू रिजॉल्व है। अब मुझे कोई दिक्कत नहीं है कि मैं कैसे वॉइस रिकॉर्ड करूँ, कैसे क्या करूँ, मेरे लिए बहुत आसान हो गया, ऑनेस्टली कह रहा हूँ, बहुत ईजी हो गया। तो यही छोटा सा DIY था मेरे लिए, उन लोगों के लिए जो मोटो ब्लॉग करना चाहते हैं, या फिर जिनके साथ माइक में इश्यूज़ आते हैं, या फिर वो लोग नहीं कर पाते कि दिक्कत आ रही है कि यार विंड नॉइज़ बार बार आ रही है, हम कैसे करें, कैसे इस चीज़ को रिजॉल्व करें। सबसे बेस्ट जुगाड़ है, इंडियन जुगाड़ है। ऑल्दो आपके पास महंगे कैमराज होंगे, GoPros वगैरह होंगे, SD कैम होंगे, लेकिन पता है कहीं ना कहीं विंड नॉइज़ ज़रूर आती है। तो सब लोग जुगाड़, कुछ लोग तो ऐसा भी करते हैं कि जैसे मैंने पहले स्टार्टिंग में यहाँ लगा रखा था इधर अंदर माइक, तो भी मुझे काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है। मैं अब भी सोच रहा हूँ कि मैं इसको यहाँ से हटा के इधर पैडिंग के पीछे लगा दूँ, स्पेस होती है यहाँ पे काफ़ी स्पेस, यहाँ लगा दूँ। बट जब मैंने सामने भी लगा रखा है ना, तो मुझे अच्छा खासा, मतलब अच्छी आवाज़ आ रही है, ना मेरी सांस की आवाज़ आ रही है, बट मेरी से वॉइस आ रही है।
काफ़ी क्लियर आ रही है। तो ये एक छोटी सी वीडियो, थोड़ा सा DIY था। आई नो बहुत दिनों बाद वीडियो आ रही है, लेकिन आई होप आपको पसंद आई होगी ये वीडियो। तो अच्छा लगा हो ये DIY तो गिव इट अ थम्स अप, लाइक करो वीडियो को, शेयर करो, कमेंट करो। कोई और DIY चाहिए, कोई और ब्लॉग चाहिए किसी चीज़ को रिलेटेड टू मोटो ब्लॉग, तो डू कमेंट डाउन बिलो। जिस चीज़ से रिलेटेड पे आपको वीडियो चाहिए ज़रूर कमेंट करें। एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब। अगर इतना एंड तक देख लिया है तो प्लीज़ डू हिट द सब्सक्राइब बटन एंड प्रेस द बेल आइकन, एंड हो सके तो शेयर करो, और लोग सब्सक्राइब कराओ।